नमस्कार, आप देख रहे हैं दर्पण न्यूज़। आगरा के कोरोना काल में तेज बुखार और खांसी पर ससुरालजनों ने महिला का कराया रूह कपाने वाला इलाज। 112 नंबर की पुलिस शिकायत पर मौके पर पहुंची पुलिस। आगरा के मलपुरा थाना क्षेत्र के सिरौली मोड़ का मामला। आज भी अंधविश्वास को बढ़ावा दिया जाता है। एक तरफ विज्ञान अपनी जगह की पकड़ पर बनाए रखा है, अंधविश्वास अपनी ही पकड़ बनाए रखी है। जहां महिलाओं को तेज बुखार और खांसी पर उसके ससुराल वालों ने जादू टोना अंधविश्वास के तहत महिला पर अत्याचार करते हुए दिखाई दिए। जब भी वीडियो वायरल हुआ, वीडियो उसके भाई ने देखा और उसके तुरंत ही इस वीडियो को देखकर 112 नंबर की पुलिस पर फोन करके इसकी जानकारी दी और पुलिस मौके पर पहुंचकर उसे महिला को बचा पाई। सभी से निवेदन है कि इस तरह के अत्याचार अंधविश्वास पर कोई यकीन ना करे और जो भी लक्षण दिखाई दें डॉक्टर के पास जाकर सलाह लें। नहीं कैसे छोड़ दे समझ लो तू। हाँ अरे कलाकारी थी अच्छी अच्छी देख नहीं बोल बोल जल्दी बेटा बोल। बैठ आसन में बैठ पहले। बैठ बैठ पालती मार बैठ पालती मार बैठ नालायक बैठ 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 आसन आसन बैठ नहीं मत बता मत बैठ आसन बैठ पहले। हाँ सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, उसका संबंध थाना मलपुरा जनपद आगरा से है। यह वीडियो प्रारंभिक जांच में पता चला है कि लगभग 1.5 महीने पुराना है। इस वीडियो में जो महिला दिखाई जा रही है, महिला और उसका पति सचिन दोनों थाना शिकोहाबाद जनपद फिरोजाबाद के रहने वाले हैं और सचिन की तबीयत शुरू से खराब रहती थी। उसी संबंध में दोनों पति पत्नी सचिन के बहन बहनोई जो कि अर्जुन नगर थाना मलपुरा में रहते हैं, धनौली एरिया में, वहां पे सचिन का इलाज कराने के लिए आए थे। इसी इलाज के दौरान जब ये यहाँ रह रहे थे तो महिला को कुछ दिन पहले, लगभग 1.5 महीने पहले बुखार आया था। उसका इलाज कराने के लिए घर वालों ने तंत्र मंत्र पर भरोसा करते हुए एक तांत्रिक जो कि राहुल भगत इसका नाम है और मिठापुर क्षेत्र में रहता है, वहां पे इस महिला को लेके गए थे, जहां पे ये प्रताड़ना जो कि वीडियो में दिखाई दे रही है वो हुई। और उसी के बाद ये 1.5 महीने के बाद में वीडियो जब महिला के भाई जो कि मथुरा निवासी हैं दिनेश, उनके हाथ में लगा तो उन्होंने 112 पे शिकायत की और थाना मलपुरा आए हैं। इसी संबंध में थाना पर अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है और जल्द ही जल्द इसमें जो भी उचित न्यायपूर्ण कार्रवाई होगी